गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इन द फर्स्ट वीडियो यू हैव लर्नड इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमिरेशन। टूडे आई विल टीच यू ऑल द इंटरनेशनल नंबर सिस्टम। सो फर्स्ट लुक एट द प्लेस वैल्यू चार्ट ऑफ इंटरनेशनल नंबर सिस्टम। दिस इज द चार्ट ऑफ इंटरनेशनल नंबर सिस्टम। इन द इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमिरेशन थ्री प्लेसेज आर ग्रुप्ड इन वन पीरियड, 1, 10, 100। These are grouped under ones period, 1000, 10,000, 100,000. These three places are grouped under thousand period, 1,000,000, 10,000,000, and 100,000,000. These three places are grouped under million periods. In the international system of numeration, ones, thousand, and millions. These are the periods, 1, 10, 100, 1,000, 10,000, 100,000, 1,000,000, 10,000,000, and 100,000,000. These are the places. In the international system of numeration, three places are grouped in one period. Look, 1, 10, 100. These three places are grouped under ones period, 1,000, 10,000, and 100,000. These three places are grouped under thousand period, 1,000,000, 10,000,000, and 100,000,000. These three places are grouped under million period. Now we will start exercise 1C. In this exercise, our first question is fill in the blanks. A part, 1,000,000 is equal to -lakh. 1,000,000 is equal to -lakh. Now we do solution. First we write 1,000,000, 1,000,000. Look at the international system, 1,000,000, 1,000,000 here. 1 will come here and 100,000, 10,000, 1,000, 10, 1. These will be zeros. 1,000,000 will be write in this manner. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. There is the 1, 10, 100, 1,000, 10,000, 100,000, and this is the 1,000,000. Now -lakh. So again we write 1,00,000. 1,00,000. You know how we will write 1,00,000? 1,00,000 mean 1, 10, 100, 1,000, 10,000, and 1,00,000. 1,00,000 में हमारे पास 5 जीरोज हैं और 1,000,000 में हमारे पास 6 जीरोज हैं. नाउ we will divide 1,000,000 by the 1,00,000 like this. 1,000,000 में 6 zeros हैं. First we write the 1,000,000. 1, 2, 3, 1, 2, 3. This is the 1,000,000. Now we will divide this 1,000,000 by the 1,00,000. 1,00,000 में हमारे पास 5 zeros हैं. 1, 2, 3, 4, 5. Now we will divide zeros one by one. इस zero से ये वाली zero cancel करें. यहां से ये, इससे ये एंड इससे. दिस 5 जीरो कैंसिल दिस 5 जीरो, 1, 2, 3, 4, 5. नाउ व्हाट वी गेट ओनली 10. सो 1,000,000 इज इक्वल टू 10,00,000. Now look at the B part. 1,00,000 is equal to -100,000. So first we write 1,00,000. 1,00,000 again. 1,00,000. 1 में हमारी 5 zeros हैं. ये हमारा 1,00,000 हो गया. Now we will write 100,000. 100,000 यानी again वही 1, 10, 100. Then 1,000. 10,000 and 100,000. 100,000 में भी हमारी 5 जीरोज हैं और 1,00,000 में भी 5 जीरोज हैं. सो सॉल्यूशन के लिए फर्स्ट पहले हम 1,00,000 लिखेंगे 5 जीरो डालकर, देन 100,000 लिखेंगे. नाउ ये नीचे की 5 जीरो से हम ऊपर की 5 जीरोज कैंसिल कर देंगे. 1, 2, 3, 4, 5. We get 1. Now 1,00,000
is equal to 100,000. Got it? Now we start question number 2. Mark the period with commas and write each number in the words in both the Indian and international system of numeration. Our D part is 6008452. सबसे पहले हम इंडियन सिस्टम से करेंगे. हमारे पास कितनी डिजिट है बेटा? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. तो 7 डिजिट्स तक का हमने प्लेस वैल्यू चार्ट प्रिपेयर करना है. 7 प्लेसेस तक का, तो 1, 10, 100, 1000, 10,000, lakh and 10 lakh. ये हमने 7 प्लेसेस तक का हमने अपना इंडियन सिस्टम का प्लेस वैल्यू चार्ट रेडी कर लिया है. नाउ वी विल राइट द डिजिट 2, 5, 4, 8, 0, 0, 6. नाउ लुक, 4, 5, 2, 11 months period, and 0 and 8, these are grouped under 1000 period. 0 and 6, यानी 60, are grouped under lakh period. So our number name, सबसे पहले तो हमको कॉमास पुट करने हैं पीरियड्स को सेपरेट करने के लिए. तो वंस का जो पीरियड है उसमें हमारी 3 डिजिट्स हैं, 1000 के पीरियड में हमारी 2 डिजिट्स हैं, एंड लाख के पीरियड में भी हमारी 2 डिजिट्स हैं. तो सबसे पहले आप 60 लाख 8452, ये कॉमास लगा के हमने सबसे पहले पीरियड्स सेपरेट कर दिए हैं. नाउ वी विल राइट द नंबर नेम फॉर दिस. 60 किसके ग्रुप में था? लाख के. देन 60 लाख 1000 के ग्रुप में क्या है? 08 08 मींस 8000. 8000, एंड दिस नंबर विल बी रीड एज 452. 452. नाउ इंटरनेशनल सिस्टम में भी वही हमारी डिजिट कितनी प्लेस कितने डिजिट का नंबर है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 डिजिट्स का नंबर है, तो 7 तक हमने प्लेसेस का प्लेस वैल्यू चार्ट तैयार करा है. 1, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000 and 1,000,000. नाउ फर्स्ट वी विल राइट द नंबर इन दिस प्लेस वैल्यू चार्ट. 6008452. इन द इंटरनेशनल सिस्टम 3 डिजिट्स आर ग्रुप्ड अंडर 1 पीरियड. सो 452, दीज आर ग्रुप्ड अंडर 1 पीरियड. 008, दीज आर ग्रुप्ड अंडर 1000 पीरियड, एंड 6 इज अंडर मिलियन पीरियड. फर्स्ट वी पुट द कॉमास टू सेपरेट द पीरियड. 6, 008, देन 452. नाउ वी विल राइट द नंबर नेम. 6 million. 6 million. 8000. 8452. 452. Got it? Now we will do question number 3. Question number 3 is, write the numeral for the following number. A part is 13,92,438. तो सबसे पहले हमें प्लेस वैल्यू चार्ट तैयार करना होगा, तभी हम न्यूमरल लिख पाएंगे.
13 लाख जो है वो 13 लाख जो है हमारा 2 डिजिट का है, 13, 1 और 3, 13 लाख 2 डिजिट का है। तो हमें 10 लाख तक का प्लेस वैल्यू चार्ट तैयार करना है। 1, 10, 100, 10,000, 10,000 lakh and 10 lakh। Now, according to the number name, we will write the numeral 13 lakh. तो lakh वाले places पे हमें 13 लिखना है. These are the lakh places. 13 lakh. 92,000. 1000 वाले places पे हम 92 लिखेंगे. 92,000. 438. Our numeral is 13,92,438. B part, 8,135,613. बेटा 8 million से आपको क्या इंडिकेट हुआ है कि ये इंटरनेशनल नंबर सिस्टम है, तो इसके लिए प्लेस वैल्यू चार्ट जो तैयार होगा वो हमारा इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग होगा। ओके, 8 मिलियन का मतलब हमें केवल मिलियन तक जाना है, 10 मिलियन और 100 मिलियन की हमें जरूरत नहीं है। सो वी विल प्रिपेयर द प्लेस वैल्यू चार्ट। 1, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000 and 1,000,000 हमें 10 मिलियन और 100 मिलियन की नीड नहीं है। सो नाउ वी विल राइट न्यूमरल 8 मिलियन, मिलियन के अंडर में हमने 8 लिख दिया। नाउ 135,000 के अंडर में 135 लिखना है, 135 वो हमने 1000 के पीरियड में लिख दिया। नाउ 613 ये हमारा वंस पीरियड में आएगा, 613। सो वी गेट न्यूमरल 8,135,613। गॉट इट? ओके बेटा, बाय।